Hello everyone, this is Arvind Kumar Mishra, Assistant Professor in Department of Physics, School of Science, Uttar Pradesh, Rajarshi Tandon Open University, Prayagraj. Today, it's my pleasure, I would like to discuss Program BSc Physics UG PHS course paper SBS PHS 02, paper title Modern Physics Module 02, Relativistic Mechanics. In relativistic mechanics, I will cover mass energy equivalence relation, that is E is equals to mc square. Course outline of today module, brief introduction of relativistic mechanics, difference between relativistic and classical mechanics, why 1905 Einstein miracle year in the history of physics, derivation of Einstein mass energy equivalence relation, that is E is equals to mc square, and this equation is called iconic equation in the field of physics, the last brain teasing MCQs. What is mechanics? Mechanics is the branch of physics which deals with the study of motion of the body. It means what? Any body which is moving, so we can say it is a part of mechanics. What is relativistic mechanics? It is a branch of mechanics which deals with the relative motion of the body. In broader sense, how we can say relativistic mechanics? So when any body moving very fast or velocity of that body is approaching the speed of light, that is v. V is what? V is the speed of our body is equal to speed of light. So we can say it is a part of relativistic mechanics. And this figure shows clearly in classical mechanics, speed is very slow. When there is a need of slow speed, we apply classical mechanics. When there is a need of higher velocity, we apply relativistic mechanics. In classical mechanics, mass has only one meaning, that is mass is constant. But in relativistic mechanics, mass has two meaning. When body is on rest, and that time the mass of that body is called rest mass. When body is moving, or we can say mass is a function of time, and that time mass is called relativistic mass. Significance of relativistic mechanics, there are so many huge applications of relativistic mechanics in the field of physics, in atomic structure, in nuclear physics, in a particle physics, and the best example of relativistic mechanics is GPS system and particle accelerator. How we can differentiate relativistic and classical mechanics? I have taken three aspects. One, speed consideration. I have earlier said that in classical mechanics, we consider velocity of body is very slow. Low velocity compared to speed of light. But in relativistic mechanics, we consider our object, our body, our particle is moving very fast. It means it is equal to speed of light. Second aspect, mass. I told that in classical mechanics, mass is always constant. It is not the function of time. But in relativistic mechanics, mass increases with velocity. It means it is a function of time. It has two meanings of mass in relativistic mechanics. And the third one, mass energy equivalence. In classical mechanics, there is no concept of mass and energy is related. It is a different concept. But in relativistic mechanics, it is a fundamental concept. Or we can say, energy is related to mass and mass is related to energy, but there is a specific conditions. So why 1905 Einstein miracle year in the history of physics? Or we can say annus mirabilis. This is a Latin phrase which means miraculous year. One man in a 1 year published 4 papers back to back in the field of physics. That was Albert Einstein. He reshaped the understanding of physics and laid the foundation of modern physics. And these 4 papers overturned the understanding of fundamental concept of physics. In the month of March, his first paper was on photoelectric effect. This theory states that wave particle duality was slatted the cornerstone of the quantum mechanics.
in the month of June, he published second paper, Brownian motion. At the heart of this theory state that existence of atom were in constant motion. Third, in the month of July, he published third paper, Special Relativity, and this theory state that relationship between space and time. And the last, but the famous, mass energy equivalence relation in the month of September, or we can say E is equals to mc square. Before starting the derivation part of E is equals to mc square, you should keep some basic fundamental concept in your mind. The concept of mass. I have told earlier that in relativistic mechanics, mass has two meaning. First, when body, when object, when particle is on rest, that time mass is called rest mass. When object, when particle or any body is moving in relativistic mechanics, the mass is considered as function of time, and that time mass is called relativistic mass. And E is equals to mc square. So it means what? Energy is convertible into mass and mass is convertible into energy, but specific conditions. The conversion factor between two is the square of light. Derivation start करने से पहले हमने माना हमारा एक particle है, इसकी velocity v है. When we apply external agent to this particle, external agent मतलब हमने force apply किया किस पर, इस body पर, इस particle पर. हमने मान लिया ये force F हो गया. जब हमने इस particle, इस body पर अगर force लगाया along किसके, velocity के along लगा रहे हैं, तो body जो है वो displace होगी. मान लिया body यहाँ पर आ गई, ठीक, ये डिस्प्लेसमेंट जो कवर किया दैट इज हमने मान लिया ds हो गया. एंगल कितना है दोनों के बीच में, अगर किसी बॉडी को आप उसी के अलोंग डिस्प्लेस करते हैं तो एंगल दोनों के बीच में क्या बनता है, जीरो बना. हम सीधे उठाएंगे, स्ट्रेट उठाएंगे तो 90 बनेगा, तो एंगल कितना है, थीटा क्या हो जाएगा, दैट इज जीरो. ठीक, अगर बॉडी डिस्प्लेस हुई इसका मतलब उस बॉडी ने वर्क डन किया. वो वर्क डन क्या होगा, वो वर्क डन हमारा काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होगा. कैसे हमने जाना, हमने जाना वर्क एनर्जी थ्योरम से. फ्रॉम क्या कहता है, टोटल वर्क डन बाय द एक्सटर्नल एजेंट मींस बाय द फोर्स dW, दैट इज इक्वल्स टू व्हाट, इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी. जब तक एक्सटर्नल एजेंट अप्लाई नहीं हुआ कोई वर्क डन नहीं हुआ, जब अप्लाई किया तो वर्क डन हुआ, जब वर्क डन हुआ तो काइनेटिक एनर्जी भी उस बॉडी की इंक्रीज कर गई. दैट इज इक्वल्स टू व्हाट, ये भी देखो हमने पढ़ रखा है ना कि जो फोर्स होता था क्या होता था, एफ डॉट डी एस कॉस थीटा, और हमने फोर्स लगाया किसके, इस वेलोसिटी के अलोंग लगाया है, तो थीटा क्या है, जीरो है. कॉस थीटा हमारा क्या हो गया, जीरो हो गया, तो कॉस जीरो दैट इज वन. तो ये क्या हो जाएगा, एफ डॉट डी एस इंटू वन, सो वी कैन राइट एफ डॉट डी एस. ठीक, हमने यहां पर लिख दिया इसको एफ डॉट डी एस, इसको हमने माना इक्वेशन नंबर वन. और न्यूटन्स के सेकेंड लॉ में हमने पढ़ा है जो फोर्स होता है दैट इज इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम फ्रॉम न्यूटन्स सेकेंड लॉ. क्या पढ़ा है हमने, एफ इज इक्वल्स टू व्हाट, दैट इज dp ओवर dt, और वी कैन राइट दिस dp ओवर dt d ओवर dt एंड फंक्शन ऑफ p. ठीक है,
डी ओवर डी टी क्या होता है? ये एक ऑपरेटर है. डी ओवर डी टी क्या है? ऑपरेटर है. ऑपरेटर कैसा? जैसे एडिशन होता है, सबसेक्शन होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है. अगर हम इस ऑपरेटर को ऑपरेट करेंगे किसी फंक्शन में तो हमारे पास एक अनदर फंक्शन आ जाएगा, तो इसलिए हमने इसे कहा ऑपरेटर. और डी पी ओवर डी टी क्या होता है? ये कैलकुलस का पार्ट है, हम सब ने शायद पढ़ रखा है. इसको हम डेरिवेटिव कहते हैं. ठीक है. मोमेंटम क्या होता है? एम वी होता है. ठीक है. अब पी की जो वैल्यू है हम इसमें अगर पुट कर देते हैं, अभी हमने इससे पहले डिस्कस किया कि हम रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स अगर हम कभी भी अगर कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो मास को हम कांस्टेंट नहीं मानेंगे. लेकिन क्लासिकल मैकेनिक्स में, न्यूटनियन मैकेनिक्स में, जो न्यूटन्स लॉ ने, न्यूटन्स ने जो मैकेनिक्स हमने पढ़ी थी उसमें हम मास को कांस्टेंट हम ट्रीट करते थे. लेकिन यहाँ पर जब हम रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स की बात करते हैं तो मास हमारा वेरिएबल हो जाता है. तो अब ये जब हम डेरिवेटिव करेंगे तो कैलकुलस में हमने बाय पार्ट्स में क्या पढ़ के रखा था, अगर दो टर्म्स हैं और दोनों ही हमारे अगर क्या हैं, वेरिएबल हैं, तो हम सॉल्व कैसे करते थे इसको? टेक फर्स्ट टर्म एज इट इज, डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड टर्म. अगर ये फर्स्ट टर्म हो गया और ये सेकेंड टर्म हो गया, डी वी ओवर डी टी प्लस टेक सेकेंड टर्म एज इट इज, वी को एज इट इज लिखा, डेरिवेटिव ऑफ सेकेंड टर्म दैट इज डी एम ओवर डी टी. ठीक है. ये जो वैल्यू एफ की आई है इसको हम किसमें पुट कर देंगे? इक्वेशन नंबर फर्स्ट में. डी के इज इक्वल्स टू एफ डॉट डी एस था और एफ की वैल्यू क्या आई है? एम डी वी ओवर डी टी प्लस वी डी एम ओवर डी टी और मल्टीप्लाई क्या है? डी एस को है. ठीक है. अब डी एस को हम फर्स्ट टर्म में मल्टीप्लाई करेंगे और सेकेंड टर्म में मल्टीप्लाई करेंगे. सिंप्लीफाई करेंगे ये हो जाएगा एम डी वी ओवर डी टी डी एस प्लस वी डी एम ओवर डी टी डी एस. ये हमको मल्टीप्लीकेशन का रूल है कि अगर हम 3 इंटू 2 लिखें दैट इज इक्वल्स टू 6, 2 इंटू 3 लिखें दैट इज इक्वल्स टू 6. हम टर्म्स को रीअरेंज कर देंगे, कुछ गड़बड़ नहीं होता. जब हम उसको रीअरेंज करेंगे इसका प्लेस रिप्लेस किया. ठीक है. एम डी एस ओवर डी टी डी वी प्लस वी डी एस ओवर डी टी डी एम. डी एस ओवर डी टी क्या होता है? रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट. ये क्या होता है? दैट इज डी एस ऑफ डी एस ओवर डी टी दैट इज इक्वल्स टू वी एम वी डी वी प्लस वी मल्टीप्लाई बाय वी डीएम. इसको और सिंप्लीफाई करेंगे एम वी डी वी प्लस वी स्क्वायर डीएम डी के.
वी क्रॉस वी वी स्क्वायर क्यों हुआ? हमने लॉ ऑफ एक्सपोनेंट में गारंटी थी कि अगर हमने माना ए रेस टू द पावर 1 है और मल्टीप्लाई कर रहे हैं ए रेस टू द पावर 2 को, तो जो ए है इसे हम क्या कहा करते थे, इसको हम बेस कहते थे. व्हेन बेस आर सेम पावर्स विल बी ऐड, सो दैट इज इक्वल्स टू ए रेस टू द पावर 1 + 2, दैट इज इक्वल्स टू ए रेस टू द पावर 3. ठीक, अगर हमने एक फ्रैक्शन का पावर ले लिया 1/2, तो क्या हो जाएगा, 1 + 1/2 दैट इज इक्वल्स टू 3/2. एलसीएम लिया और फिर सॉल्व किया तो आ जाएगा ए रेस टू द पावर 3/2, और इसी को हम स्प्लिट भी कर सकते हैं ऐसे. ठीक, अभी आगे हम यूज करेंगे इसको. अब हमने एक रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स में एक रिलेशन पढ़ा था मास और वेलोसिटी के बीच में. क्या पढ़ा था वो? फ्रॉम रिलेशन बिटवीन मास एंड वेलोसिटी. क्या हुआ करता था? m is equals to m naught over 1 minus v square over c square. ठीक है, m क्या है, हम बात कर रहे हैं रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स की, तो ये रिलेटिविस्टिक मास हो गया. m naught क्या है, m naught हमारा रेस्ट मास है. v क्या है, v हमारा वेलोसिटी ऑफ बॉडी है, ऑब्जेक्ट है, पार्टिकल है, कुछ भी कहिए. c क्या है, ये वेलोसिटी ऑफ स्पीड ऑफ लाइट है, और ये कांस्टेंट क्वांटिटी होती है, इसकी वैल्यू जो होती है वो 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड होती है. ठीक है, इसको और सिंप्लीफाई किया, इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये डिनोमिनेटर के पार्ट को हम ऊपर उठा के लिख देंगे तो न्यूमरेटर में आ जाएगा. कैसे आ जाएगा ये, इसको हम लिख सकते हैं 1 - v² / c² / 1/2, और ये माइनस आ जाएगा. रिसिप्रोकल हम करते हैं ना, अगर हमारे पास 1/a है, इसको हम अगर रिसिप्रोकल में लिखेंगे तो क्या लिख सकते हैं, a रेस टू द पावर माइनस 1. वैसे मैंने इसको लिख दिया, इसकी पावर 1/2 है, 1 - 1/2 आ गया. ठीक, ये m की वैल्यू आ गई. अगर हम m नॉट निकालेंगे, इसको इक्वेशन नंबर 3 मान लेते हैं, और m नॉट को भी हम ऐसे लिख सकते हैं, m नॉट इक्वल्स टू m 1 - v² / c² / 1/2. क्रॉस मल्टीप्लाई किया, अंडर रूट को 1/2 लिख दिया, इसको इक्वेशन नंबर हमने 4 मान दिया. ठीक है, हमको नीड क्या है, हमको dm की वैल्यू चाहिए. dm तो हमको यहाँ दिख नहीं रहा है, तो हम करेंगे क्या, हम इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट कर देंगे. किस इक्वेशन को, इक्वेशन नंबर 3 को. m नॉट 1 - v² / c² / 1/2. जब हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आएगा dm. अब हमने कैलकुलस में चेन रूल पढ़ा था. चेन रूल का मतलब होता था पहले एक टर्म को डिफरेंशिएट करते थे, फिर सेकंड टर्म को, फिर पूरे ही टर्म्स को हम डिफरेंशिएट करते थे. यहाँ पर m नॉट क्या है, कांस्टेंट है, तो इसको हम एज इट इज लिखेंगे. अब जब हम -1/2 को हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर आ जाएगा ये -1/2. अब इस टर्म का कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता था, 0 होता था. इस टर्म का करेंगे तो क्या आएगा, -2v. सी स्क्वायर कॉन्स्टेंट है तो एज इट इज हम लिख लेंगे. जब इस टर्म का डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या आता था, 1 - v² / c² - -1/2 और -1 और dv. इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे, -1/2 - 1 दैट इज इक्वल्स टू व्हाट, अगर हमने 2 या एलसीएम आ गया, -1 - 2 दैट इज इक्वल्स टू -3/2.
ठीक है, इसको और सिंप्लीफाई कर लेंगे, इसको हम लिख सकते हैं यहां पर एम नॉट माइनस वन बाय टू माइनस टू वी ओवर सी स्क्वायर, वन माइनस वी स्क्वायर सी स्क्वायर माइनस थ्री बाय टू डी वी। माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, क्या बचेगा हमारे पास एम नॉट वी डी वी, और इस टर्म्स को हम रिसिप्रोकल में लिख देंगे तो ये माइनस था वहां प्लस हो जाएगा ओवर वन माइनस वी स्क्वायर सी स्क्वायर थ्री बाय टू, ठीक। अभी हमने जब रिलेशन बताया था मास और वेलोसिटी का, तो हमने देखा था कि m इज इक्वल्स टू m नॉट ओवर वन माइनस वी स्क्वायर ओवर सी स्क्वायर होता है। तो अगर हम m नॉट की वैल्यू लिखना चाहेंगे यहां पर पीछे से, तो क्या लिख सकते हैं इसको m, ये टर्म उधर चला गया था, वन माइनस वी स्क्वायर ओवर सी स्क्वायर रेज टू द पावर वन बाय टू वी डी वी ओवर वन माइनस वी स्क्वायर ओवर सी स्क्वायर रेज टू द पावर थ्री बाय टू, ठीक है। अभी हमने जब मैंने बताया आपको कि एक्सपोनेंट की आइडेंटिटीज में अगर बेस सेम होता है तो पावर्स ऐड भी होते हैं, तो पावर्स ऐड होते हैं तो अगर पावर को हम स्प्लिट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर a रेस टू द पावर वन मल्टीप्लाई बाई a रेस टू द पावर वन बाई टू था, तो हमने इसको क्या लिखा था, हमने लिखा था बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो गया, तो क्या हो जाएगा थ्री बाई टू हो जाएगा। अगर थ्री बाई टू को अगर स्प्लिट करना चाहेंगे तो ये लिख सकते हैं, वैसे स्प्लिट किया हमने तो क्या लिख सकते हैं इसको वन माइनस वी स्क्वायर सी स्क्वायर वन बाय टू वी डी वी वन माइनस वी स्क्वायर सी स्क्वायर वन माइनस वी स्क्वायर ओवर सी स्क्वायर रेज टू द पावर वन बाय टू, इसको हमने स्प्लिट करके ऐसे लिख दिया। अब ये टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बचा हमारे पास एम वी डी वी ये सी स्क्वायर भी यहां पर चले आएगा, ये सी स्क्वायर यहां पर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये सी स्क्वायर वन माइनस वी स्क्वायर ओवर सी स्क्वायर। जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे एम वी डी वी सी स्क्वायर माइनस वी स्क्वायर ओवर सी स्क्वायर, ये सी स्क्वायर इस सी स्क्वायर से कैंसिल आउट हो जाएगा, हमारे पास रह क्या जाएगा एम वी डी वी ओवर सी स्क्वायर माइनस वी स्क्वायर, ठीक डन। अब हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई अगर कर दें, ये टर्म जो डिनोमिनेटर का है इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे डीएम के साथ, डीएम दैट इज इक्वल्स टू एम वी डी वी ओवर सी स्क्वायर माइनस वी स्क्वायर। जब क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो क्या हो जाएगा, ये डीएम सी स्क्वायर माइनस वी स्क्वायर। अब ये जो वैल्यू आई है एम डी वी की, इसे कहां पुट करेंगे, हमने स्टार्टिंग में जो हम सॉल्व कर रहे थे जो हमने सॉल्व किया था एम वी डी वी आई थी हमारी वैल्यू, हाँ दिस इक्वेशन, इस इक्वेशन में हम पुट करेंगे डी के इज इक्वल्स टू एम वी डी वी वी स्क्वायर डी एम। अब जो वैल्यू आई है हम यहाँ एम वी डी वी की वैल्यू पुट कर दे रहे हैं,
डी के इक्वल्स टू क्या था, एम वी डी वी प्लस वी स्क्वायर डी एम, ठीक ओके। वी स्क्वायर डी एम, अब इसकी वैल्यू जो आई है एम वी डी वी की, हमने यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया इसको, तो हम लिख सकते हैं एम वी डी वी दैट इज इक्वल्स टू डी एम सी स्क्वायर माइनस वी स्क्वायर। अब ये वैल्यू अगर हम पुट करते हैं यहाँ पर, डी के दैट इज इक्वल्स टू वॉट, दैट इज डी एम सी स्क्वायर माइनस वी स्क्वायर प्लस वी स्क्वायर डी एम। इसको अगर हम डी एम को फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म में मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, सी स्क्वायर डी एम माइनस वी स्क्वायर डी एम प्लस वी स्क्वायर डी एम। और ये देखो हमने पढ़ा है ये लाइक टर्म्स होंगे तो ये कैंसिल आउट हो गए, हमारे पास रह क्या गया, डी के इज इक्वल्स टू वॉट, दैट इज सी स्क्वायर डी एम। डी के क्या था, इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी था, डी एम क्या है, इंक्रीज इन मास है। हमको चाहिए क्या, हमको तो टोटल चाहिए, तो हम कैसे निकालेंगे, इसको हम इंटीग्रेट कर देंगे। इंटीग्रेशन कौन सा, डेफिनेट इंटीग्रल, क्यों, क्योंकि ऑब्जेक्ट जब पार्टिकल रेस्ट में था तो काइनेटिक एनर्जी हमारी जीरो थी, जब हमने एक्सेलरेशन अप्लाई किया तो उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो गई। इंटीग्रेटिंग इंटीग्रेटिंग इक्वेशन, मान लो इसको एक्स मान लो, इंटीग्रेटिंग इक्वेशन एक्स, जब इंटीग्रेट किया डी के, दो लिमिट लगेगी, इनिशियली काइनेटिक एनर्जी जीरो, जीरो लगाया, अपर लिमिट में काइनेटिक एनर्जी बढ़ के क्या हो गई थी, के हो गई थी, दैट इज इक्वल्स टू इंटीग्रेशन, रेस्ट मास था पार्टिकल का एम नॉट, मास इंक्रीज किया एम सी स्क्वायर डी एम। जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो डी के का इंटीग्रेशन के बाद हम लिमिट हटाएंगे तो के के जीरो, अपर लिमिट के लोअर लिमिट जीरो, दैट इज इक्वल्स टू सी स्क्वायर, कॉन्स्टेंट है इंटीग्रेशन में, ये आउटसाइड हो जाता है, सी स्क्वायर डी एम का इंटीग्रेशन एम, अपर लिमिट एम लोअर लिमिट एम नॉट, इसको और सिंप्लीफाई किया सी स्क्वायर एम माइनस एम नॉट, इसको और सिंप्लीफाई किया एम सी स्क्वायर माइनस एम नॉट सी स्क्वायर, इसको सिंप्लीफाई किया लिमिट लगा के हटा के, तो के की वैल्यू क्या आई, एम सी स्क्वायर माइनस एम नॉट सी स्क्वायर। दिस इज व्हाट टोटल काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल व्हेन पार्टिकल इन रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स। अब हमने अगर क्लासिक फिजिक्स पढ़ी है और मैकेनिक्स पढ़ा है, चाहे हम ये कहें या ये कहें कि न्यूटोनियन मैकेनिक्स पढ़ा है, तो उसमें जो हम एनर्जी निकालते थे, अगर आप याद करिए इस चीज़ को, तो जो टोटल एनर्जी हम निकालते थे वो क्या होती थी, क्लासिकल मैकेनिक्स की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर हम देखते थे टोटल एनर्जी हमारी पोटेंशियल एनर्जी प्लस काइनेटिक एनर्जी हुआ करता था। लेकिन रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स में पोटेंशियल एनर्जी जैसा कोई टर्म नहीं होता, यहाँ पर क्या होता है, टोटल एनर्जी क्या होगी, इज इक्वल्स टू रेस्ट मास एनर्जी प्लस काइनेटिक एनर्जी। तो हम क्या लिखेंगे, इज इक्वल्स टू, काइनेटिक एनर्जी क्या है, दिस वन एम सी स्क्वायर माइनस एम नॉट सी स्क्वायर प्लस रेस्ट मास एनर्जी एम नॉट सी स्क्वायर, ठीक। अब ये टर्म लाइक है, कैंसिल आउट हो गए, क्या बचा हमारे पास, इज इक्वल्स टू
एम सी स्क्वायर, वेयर ई इज व्हाट इज अ टोटल एनर्जी, एम इज व्हाट रिलेटिविस्टिक मास, सी इज व्हाट वेलोसिटी ऑफ लाइट. तो दिस इज अ डेरिवेशन ऑफ ई इज इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर, और वी कैन से दिस इज अ आइकॉनिक इक्वेशन इन द फील्ड ऑफ फिजिक्स, और इन अ सिंपल वे वी कैन से दिस इज अ किंग ऑफ फिजिक्स. दिस इक्वेशन इज कॉल्ड किंग ऑफ फिजिक्स. क्यों? जो राजा होता है ना, वो राजतंत्र के हित के लिए कंस्ट्रक्टिव भी होता है और डिस्ट्रक्टिव भी होता है. जरूरत पड़ी तो कंस्ट्रक्टिव, जरूरत पड़ी तो डिस्ट्रक्टिव. व्हाई आई एम यूजिंग दिस टर्म, बिकॉज देयर आर ह्यूज एप्लीकेशन ऑफ ई इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर इन द फील्ड ऑफ फिजिक्स. इन दिस मॉड्यूल आई एम नॉट डिस्कस, बट इन द नेक्स्ट मॉड्यूल आई विल डिस्कस द एप्लीकेशन पार्ट ऑफ दिस रिलेशनशिप. Now we move on the next part, that is a brain teasing MCQs. I have not framed any single question beyond of this module. I have taken all the questions related to this module. Question number 1, the basic theorem principle used to obtain mass energy equivalence relation is what? सबसे पहले हमने क्या स्टार्ट किया था, जब डायरेक्शन स्टार्ट किया था हमने क्या लगाया था, वर्क एनर्जी थ्योरम लगाई थी. सो आंसर क्या हो जाएगा इसका, आंसर इसका बी हो जाएगा. In Einstein mass energy equivalence relation, E is equals to mc square, where c is what? C is speed of light. इसकी वैल्यू क्या होती है? इसकी वैल्यू होती है 3 into 10 raised to the power 8 meter per second. और इससे ज़्यादा स्पीड किसी भी पार्टिकल की नहीं होती है. The equation E is equals to mc square is derived by the scientist. Isaac Newton, Max Planck, Albert Einstein, C.V. Raman. किसने दिया था इज इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर? अल्बर्ट आइंस्टाइन. विच इज द फॉर्मूला गिवन बाय अल्बर्ट आइंस्टाइन? दे आर सो मेनी फॉर्मूला, नॉट सिंगल फॉर्मूला. दे आर सो मेनी फॉर्मूला गिवन बाय अल्बर्ट आइंस्टाइन इन द फील्ड ऑफ फिजिक्स, इन द फील्ड ऑफ साइंस, बट वन फॉर्मूला विच इज़ वेरी फेमस, चाहे फिजिक्स का स्टूडेंट हो और चाहे जो फिजिक्स नहीं भी जानता हो, बट इतना जानता था कि इज इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर इज गिवन बाय अल्बर्ट आइंस्टाइन हिमसेल्फ. सो इज इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर. अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन, मैटर कैन बी कन्वर्टेड इन टू इज इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर, एनर्जी इज कन्वर्टेबल इन टू मास और मैटर, मैटर इज कन्वर्टेबल इन टू एनर्जी, बट सर्टन कंडीशन आर देयर. पढ़ रखा है हमने, दैट इज When was Albert Einstein awarded the Nobel Prize in Physics? In 1921. 1921 में इनको Nobel Prize मिला था, याद रखिएगा ये सन. Albert Einstein received the Nobel Prize for Physics in the year 1921 for his work on photoelectric effect. ये बहुत confusing है, generally लोगों को लगता है कि theory of relativity में मिला या is equals to mc square में मिला, लेकिन उस time शायद मेरे ख्याल से ये उस समय उतनी famous नहीं हुई, समझ नहीं पाए, इस कारण उनको नहीं मिला. साइंटिस्ट लोग, वेलोसिटी ऑफ लाइट क्या होती है अभी हमने देखा ही है, 3 × 10⁻⁸ मीटर पर सेकेंड. लेकिन यहां पर जब भी हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आए या कभी भी कुछ करें तो याद रखिएगा कि यूनिट्स बहुत मैटर करती हैं. तो लेकिन यहां पर तो 3 × 10⁻⁰ मीटर पर सेकंड का मीटर पर सेकंड में दिख ही नहीं रही है. अगर है भी तो 2 × 10⁻⁸ मीटर पर सेकंड है, 3 × 10⁻½ मीटर पर सेकंड है. तो हम क्या करेंगे, अब हम इसको और अगर हम देखें तो 1 मीटर को हम क्या लिखते थे, 1 मीटर को हम लिखते थे 100 सेंटीमीटर, और सिंप्लीफाई किया हमने, क्या लिखा इसको 10⁻²⁰ सेंटीमीटर. अब ये वैल्यू अगर हम यहाँ पुट कर दें 1 मीटर की जगह 3 × 10⁸ इंटू मीटर की जगह क्या पुट कर देंगे 10⁻²⁰ सेंटीमीटर ओवर पर सेकेंड. ठीक है, तो अभी हमने इससे पहले अर्लियर सेट दैट व्हेन बेस आर सेम पावर्स विल बी ऐड.
सो दैट इज व्हाट, दैट इज 3 × 10 रेज़ टू द पावर, बेस सेम है, पावर से ऐड हो गई, तो दैट इज 10 हो गया सेंटीमीटर, सेंटीमीटर पर सेकेंड. ठीक, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, 3 × 10 रेज़ टू द पावर 10 सेंटीमीटर पर सेकेंड, दिस आंसर इज राइट. ओके, एन ऑब्जेक्ट अप्रोचेज द स्पीड ऑफ लाइट, क्या मतलब हुआ इसका, इसका मतलब ये हुआ कोई भी अगर बॉडी मूव कर रही है वो स्पीड ऑफ लाइट के तक पहुंच जा रही है, उसकी स्पीड ऑफ लाइट के बराबर हो जा रही है. मतलब अगर हमारी ऑब्जेक्ट या पार्टिकल की वेलोसिटी जो वी है वो अगर सी के बराबर हो जा रही है तो उस कंडीशन में मास बिकम्स क्या होगा, रिलेशनशिप क्या हमने पढ़ा है, एम इज इक्वल्स टू एम नॉट ओवर 1 माइनस वी स्क्वायर ओवर सी स्क्वायर. अगर हम 1 माइनस वी को सी के बराबर, सी को वी लिख दें, कुछ भी लिख सकते हैं, वी स्क्वायर और ये भी वी स्क्वायर हो गया, तो वी स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट होगा, ये कैंसिल आउट हुआ, 1 बचा, 1 माइनस 1 दैट इज 0, दैट इज 0, आई एम नॉट 0. और ये बेसिक्स मैथमेटिक्स है, अगर कोई टर्म्स अगर न्यूमरेटर में होता है और नॉमिनेटर में अगर जीरो आ जाए तो दैट इक्वल्स टू व्हाट, दैट इक्वल्स टू इनफिनाइट. ओके, तो आंसर इज व्हाट, आंसर इज डी. द रिलेटिविस्टिक फॉर्मूला फॉर काइनेटिक एनर्जी इज क्या निकाला था, के इज इक्वल्स टू एम सी स्क्वायर माइनस एम नॉट सी स्क्वायर, सो द आंसर इज दिस वन. दिस इज ऑल अबाउट टुडे मॉड्यूल. स्टिल यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस मॉड्यूल और एनी अदर क्वेश्चन इन योर माइंड, यू कैन डायरेक्टली कनेक्ट विद मी. थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग, फॉर वॉचिंग एंड पे अटेंशन.